दोस्तों, एक बड़ा तोता इस गांव में घुस आया और गांव में घुसकर उसने दहशत फैला दी। लोग डरकर इधर उधर भागने लगे और गांव वालों ने तुरंत पुलिस को फोन कर दिया, लेकिन कोई भी उस तोते को पकड़ने की हिम्मत नहीं करता। तभी गांव का एक बड़ा ताकतवर आदमी आगे आया। उसने बहादुरी दिखाते हुए तोते को पकड़ने की कोशिश की और उसे रस्सी से बांध दिया। फिर उसने उस तोते को एक पिंजरे में बंद कर दिया। कुछ देर बाद पुलिस हेलीकॉप्टर से आई और पिंजरे को रस्सी से बांधकर हवा में उठा लिया। तोता डर से रोने लगा क्योंकि अभी तक किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।